Hello everyone, my name is Avisha Sharma from Paramount Academy Vadwani, class 2nd Arise. Today I am present here about of nature. Nature is what we see and feel around us. Nature is like our mother how never scold we unless we do everything wrong. I am happy to interact with nature and also happy to be a part of this earth. The nature is very attractive and full of my favorite green color. The nature gives us fruits, vegetables and grass to eat. Thank you. Have a nice day. तो मेरा नाम अनिकेत तिवारी है। मैं पैरामाउंट एकेडमी कक्षा दूसरी अपेक्स का छात्र हूँ। मैं पेड़ों के बारे में कुछ पंक्तियाँ कहना चाहता हूँ। पहला, पेड़ हमारे जीवन के लिए अति आवश्यक है। दूसरा, पेड़ वर्षा कराने में सहायक होते हैं। तीसरा, पेड़ वातावरण को शुद्ध करते हैं। चौथा, पेड़ों से हमें जड़ी बूटियाँ प्राप्त होती है। पांचवा, पेड़ों से हमें फल फूल पत्तियाँ एवं लकड़ियाँ प्राप्त होती है। छठा, पेड़ों से प्राप्त होने वाली लकड़ियों से हम फर्नीचर बनता है। सातवां, पेड़ मिट्टी के कटाव को रोकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नैतिक वर्ग है। मैं पैरामाउंट एकेडमी बड़वानी कक्षा दूसरी अराइज का छात्र हूँ। मैं आज आपको अनुशासन के बारे में बताना चाहता हूँ। अनुशासन, पहला, समय का पाबंद, बड़ों का सम्मान, नियमित दिनचर्या व बुरी आदतों से दूर रहना अनुशासन कहलाता है। दूसरा, अनुशासन वह नियम है जिसके पालन से व्यक्ति का जीवन सफल और सार्थक बनता है। तीसरा, जीवन के सभी क्षेत्रों में से अनुशासन अलग अलग होते हैं। चौथा, अनुशासन हमारे बेहतर चरित्र का निर्माण करते हैं। थैंक यू।